Hello and a very warm welcome to all of you guys. This is Lucky Mahant and you're watching Lucky Mahant YouTube channel. ठीक है, तो चलो आज मैंने फिर से एक अमेज़ोन का ऑर्डर लेके आपके सामने हाजिर हूँ. ठीक है, मैं कुछ दिखा देता हूँ आप लोगों को. यस, ऑफ कोर्स दिस इज़ माय ऑर्डर लकी महंत करके. ठीक, जैसा कि मैं बता दूँ यार, दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट है ना. मैं एक्साइटेड हूँ इसको एक्चुअली ओपन करने के लिए. तो चलो ठीक है, मैं यहाँ से खोलना स्टार्ट करता हूँ. ठीक है, ये मेरा खुल रहा है. चलो ठीक है, ये खुल गया है ना. तो अब कुछ ही समय में ये मेरा जो रिसिप्ट था वो खुल गया. मैंने इसको खोल के साइड में रख दिया क्योंकि मुझे अपना ओरिजिनल प्रोडक्ट भी देखना है ना. और ये खुल गया इधर से. मैं इसको ऐसा करके इस साइड से खींचूँगा तो ओपन हो जाएगा. और ये मेरा इस साइड से खुल गया फिलहाल. जी हाँ, बेल्ट है ये. बेल्ट बहुत ही एक्साइटेड हूँ इस बेल्ट को देखने के लिए. अरे यार, अच्छा ही क्या है यार, है ना. और इसकी जैसे मैं लेंथ की बात करूँ तो लेंथ भी ठीक है. ठीक है, कलर भी तो ठीक ही है. और ये है अपना ब्राउन कलर है ना. नाइस, रियली नाइस. एंड दिस इज़ लाइटली ब्राउन एंड ब्लैक, राइट. तो इसके पीछे का जो स्टोरी है यार वो ये है कि एक्चुअली क्या है कि मैं अभी लास्ट टाइम इंस्टाग्राम में पिक अपलोड करा था. जी हाँ, मेरा इंस्टा का नाम है लकी मान करके. इंस्टा में चलाता हूँ, प्लीज़ उस पर जाकर फॉलो करिए. तो उसमें क्या, लास्ट टाइम एक पिक अपलोड करा था. मैं कोचिंग करता हूँ. जी हाँ, तो मैं यूपीएससी का कोचिंग कर रहा हूँ, मतलब प्रिपरेशन कर रहा हूँ सिविल सर्विस एग्ज़ाम का. कलेक्टर बनने का मन है. तो मेरा ग्रेजुएशन के टाइम रूममेट था. जी हाँ, मेरा ग्रेजुएशन इंजीनियरिंग से हुआ है. तो उस टाइम क्या हुआ था कि एक फ्रेंड आके, जो कि रूममेट था मेरा, तो वो ट्रोलिंग किया था, कमेंट किया था. उस टाइम जो मैं बेल्ट पहना था वो था मेरा एनुअल फंक्शन के लिए लिया था. वो भी थर्ड ईयर में था. तो और वो 2-3 साल हो गया था तो थोड़ा सामने फट गया था. तो सीधा उसका कमेंट था, भैया बेल्ट, ऐसा करके ट्रोल कर रहा था. तो मैं तो ऑर्डर किया इसको. फिर फाइनली आज पहुंच गया. और यार इसके लिए मैं इसलिए भी एक्साइटेड हूँ क्योंकि बहुत जल्दी मेरा बर्थडे आने वाला है. जी हाँ, 11 सितंबर, 11 सितंबर को है मेरा बर्थडे. इसका बक्कल भी तो ठीक ही है यार. ठीक है, इसको खोल के दिखाना चाहिए, थोड़ा टाइम लगेगा. एक सेकंड में खोल के दिखाता हूँ आपको. ये पॉलिथीन दिया है यहाँ पे. ये पॉलिथीन कैसा करना से निकल जाए. और ये रहा. ठीक है, ओके, गुड. दिस इज रियली नाइस. सन शॉपिंग करके है. प्रोडक्ट विथ क्वालिटी, स्टाइल, साइज, प्राइस, ऐसा करके. ज़्यादा नहीं पड़ा था यार, 2 ठो था इस पर और 200 रुपये पड़ा था. तो क्योंकि कम प्राइस में जब मिल जाए तो लोगों को शॉपिंग करने में भी अच्छा लगता है, मज़ा भी आता है और खुल के करते हैं. तो मैंने फाइनली, मेरा वेट ख़त्म हुआ. थैंक यू गाइज फॉर वॉचिंग दिस वीडियो को मन करे तो लाइक कर देना यार. वैसे तो देख लो जैसा भी, लेकिन एक चीज़ है, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना. और वीडियो को शेयर भी कर देना मन करे तो, किसी को ज़रूरत हो. क्योंकि कई बार पता चलता है ना दोस्तों के बीच की उसको ज़रूरत है बेल्ट का करके. तो ऐसा कुछ होगा तो ज़रूर उसको बताएं इस बेल्ट के बारे में. और ये अच्छा बेल्ट हो सकता है एक्चुअली आपके लिए, है ना. और बिकॉज हाँ, 11 सितंबर को यार मुझे विश करना ना भूले. याद से विश करिए, बल्कि अलार्म लगा लीजिए कि 11 सितंबर का को लकी मान का बर्थडे करके, है ना. हाँ गाइस, तो उसी तरीके से है ना. अ, मेरा अभी एक शर्ट भी ऑर्डर किया हूँ बर्थडे में पहनने के लिए. शूज़ भी लिया हूँ, उसका भी अनबॉक्सिंग जैसे जैसे मेरे पास पहुँचेगा तो मैं आप लोगों के लिए अपलोड करूँगा. ठीक है, फिर इसी के साथ एक गाना सुना देता हूँ आप लोगों को, क्योंकि ऑलरेडी 4 मिनट रुक गया हो तो 1 मिनट और नहीं सही. देख लो यार. बेख्याली में भी तेरा ही ख्याल आए, क्यों बिछड़ना है ज़रूरी, ये सवाल आए. तेरी नज़दीकियों की खुशी